तुर्की में एक पना गुजीन के तौर पर अगर आपने हाई स्कूल मुकम्मल कर लिया है तो आपको अपनी आला तालीम जारी रखने का हक है अगर आप तुर्की में किसी यूनिवर्सिटी के लिए दरखास्त देना चाहते हैं तो आपको इम्तिहान बरए गैर मुल्क वाई ओ एस देना होगा हर यूनिवर्सिटी गैर मुल्की तलबा से मुख्तलिफ इम्तिहान देती है और इम्तिहान के लिए इंदराज करने के लिए मुख्तलिफ तारीखें या तकाजे होते हैं लिहाजा हम आपको मज़ीदूमत के लिए यूनिवर्सिटी की वेबसाइट चेक करने की तरकीब देते हैं अगर आपने हाई स्कूल तुर्की से बाहर मुकम्मल कर लिया है तो आपको अपना डिप्लोमा प्रोविजनल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन को जमा कराते हुए साबित करना होगा ताकि इसे तस्लीम किया जाए अगर आपके पास हाई स्कूल डिप्लोमा नहीं है तो आपको ओपन हाई स्कूल के लिए रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत होगी जो कि मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल एजुकेशन की तरफ से पेश करदा फास तालीम का प्रोग्राम है मजदूर मालूम और रजिस्ट्रेशन के लिए आप डब्ल्यू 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 डॉट एल डॉट एम डॉट जी ओ वी डॉट टी आर और डब्ल्यू पर जा सकते हैं या अपने जिला में पब्लिक एजुकेशन सेंटर पर जा सकते हैं तुर्की की कुछ यूनिवर्सिटियों में फासलाती डिग्री प्रोग्राम भी हैं फासलाती तालीम के प्रोग्रामों और रजिस्ट्रेशन के तकाजों के बारे में मजीद मालूम के लिए बर करम यूनिवर्सिटियों की वेबसाइट देखें अगर आप मुफ्त में तुर्की जबान सीखना चाहते हैं तो आप सरकारी तालीमी मराकज या सिविल सोसाइटी की तंजीमों के पास जा सकते हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल एजुकेशन की निगरानी में मुफ्त तुर्की जबान के कोर्सेज चलाते हैं आप बैन अवी तहफ का शनाख्ती कार होना यकीनी बनाए ये वीडियो सिर्फ मालूमी मकासद के लिए है जो गैर मुनाफा बख्श रेफ्यूजी सॉलीडेरिटी नेटवर्क ने रेफ्यूजी राइट टर्की के अश्तराक ऐसी तैयार की है